अगर आप आयरा की फैमिली को आप मिडिल क्लास लोगों को हरास कर रहे हैं समझ आती है, लेकिन इतनी बड़ी पार्टी को कोई ऐसे हरास मैंने तो नहीं देखा कि हो रहा है। फिर उसके बाद एक सीन है, मिस्टर फ़खर बात कर रहे हैं, एक साहब उनके रूम में आए हैं, बात करते करते मैं आपको बताता हूँ ये था वो ये उससे पहले था और उसने ये किया था, उसने पुलिस वाला भेजा। ये कहाँ क्लियर हुआ? नहीं क्लियर नहीं, ये तो कोई मुझे तो नहीं लगा। मैंने कहा ये कौन अंकल थे जो आए ऑफिस में और अंकल ने से एकदम दोनों म्यूट हो गए। और क्या बात हो रही थी? म्यूट अंकल। फिर इसी तरह आयरा का भी जो मेरे ख्याल में फ़खर साहब के ना रूम कोई साउंड प्रूफ है कि उसमें माइक नहीं काम करते। फिर आयरा भी आई बात करते करते फिर म्यूट हो गया। फिर पता नहीं आपस में क्या बात हो रही थी। ये भी एक मेरी वाई मोमेंट था कि वो अंकल क्यों आए, क्यों उनकी आपस में बात कर रही थी। आई डोंट नो वाई मोमेंट, आई लाइक द टर्म।